नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त अनिल वैद। दोस्तों, आपके चलने फिरने में जोड़ों में दर्द होता है, सीढ़ियाँ चढ़ने से जोड़ों कट कट की आवाज़ आती है। अगर आपके घुटनों में सूजन आ जाती है, घुटनों के अंदर ग्रीस कम हो गया है, घुटनों के कार्टिलेज घिस गए हैं और कार्टिलेज घिसने के कारण हड्डियां आपस में रगड़ खाने लगे हैं, बहुत तेज ज़्यादा दर्द रहने लगे और कार्टिलेज घिसने के कारण हड्डियां आपस में रगड़ खा बहुत तेज ज़्यादा दर्द रहने लगे और सर्दियों में यह दर्द आपका और ज़्यादा बन जाता है। यह वीडियो आप पूरा देख ले, क्योंकि आज हम आपको ऐसा उपाय इस वीडियो में बताना चाहते हैं जिससे आपकी हड्डियां कमज़ोर नहीं होंगी। आपके जोड़ों के जो कार्टिलेज घिस गए हैं, जहां पर घाव बन गए हैं, ज़्यादा ग्रीस ख़त्म हो गई है, वो भी दोबारा से बनने लग जाएगा। कार्टिलेज के घाव ठीक होने लग जाएंगे, आपके जोड़ फौलादी जोड़ बन जाएंगे। दोस्तों, इस वीडियो में हम एक होम्योपैथिक कॉम्बिनेशन बता देंगे जिससे आपके शरीर में ताकत और बल आएगा। अगर आप इसे 2 महीने उपाय को कर लेंगे तो आपको किसी भी जोड़ की कोई समस्या नहीं रहेंगे। चलो दोस्तों, आज की महत्वपूर्ण वीडियो शुरू करते हैं। चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन दबाइए, पूरी वीडियो अंत तक देखें। सबसे पहले हम जान लेते हैं जोड़ों के दर्द क्यों होता है। हमारी हड्डियां कमज़ोर होने लग जाती है, तभी जोड़ों में दर्द होने का शुरुआत हो जाता है। जो हमारे शरीर में जितने भी जोड़ हैं, इन सभी जोड़ों में सही मूवमेंट करने के लिए कार्टिलेज होते हैं, जिसके कारण हमारे जोड़ सही तरह काम करते हैं। हमारी हड्डियां कमज़ोर हो जाती है तो हमारी हड्डियां कमज़ोर होने लग जाती है, तभी जोड़ों में दर्द होने का शुरुआत हो जाता है। जो हमारे शरीर में जितने भी जोड़ हैं, इन सभी जोड़ों में सही मूवमेंट करने के लिए कार्टिलेज है, जिसके कारण हमारे जोड़ सही तरह काम करते हैं। हमारी हड्डियां कमज़ोर हो जाती है तो ये कार्टिलेज कमज़ोर हो जाते हैं, जिससे हमारे बॉडी डिसबैलेंस हो जाती है, कार्टिलेज में घाव बन जाते हैं। जब यह कंडीशन किसी के घुटने में हो जाती है, किसी की जोड़ की हो जाती है, इसे आर्थराइटिस कहते हैं, सूखा बा कहते हैं हमारी देसी भाषा में। तो इसके अंदर आपकी हड्डियां कमज़ोर हो जाती है। सबसे पहले हड्डियों से कट कट की आवाज़ आने लगनी शुरू हो जाती है। यह हड्डियों में कट कट की आवाज़ जब आने लग जाती है, जब हमारे जोड़ों में ग्रीस कम हो जाता है। ग्रीस कम होने के कारण हमारे जोड़े की मूवमेंट रफ हो जाती है, कार्टिलेज घिसने लग जाते हैं। ये सारी समस्या हमारी हड्डियों से संबंधित है। जब आपके कार्टिलेज ठीक होंगे, जब आप तेज़ दौड़ोगे, जब आप तेज़ चलोगे, तो कार्टिलेज के अंदर फ्लूइड लिगड़ेगा। इस फ्लूइड को हम ग्रीस कहते हैं। यह ग्रीस हमारे जोड़ों के अंदर स्मूथनेस उत्पन्न करता है। इनको पहला कारण ग्रीस की कमी होना, दूसरा कारण है कैल्शियम की कमी होना, तीसरा कारण है विटामिन डी की कमी होना। अगर इन तीनों में से कोई एक चीज़ कम हो जाती है तो आपके तीनों ही चीज़ अगर ख़त्म हो जाती है तो आपके जोड़ों में दर्द रहने लग जाता है, जोड़ों में से आवाज़ आने लग जाती है और यह समस्या आगे चलकर आर्थराइटिस के रूप में बदल जाती है। चलिए दोस्तों, हम जान लेते हैं इस समस्या से बचने के लिए क्या उपाय है। इस समस्या से ठीक करने के लिए हम 3 उपाय बताएंगे। यह उपाय हमें सर्दियों के 2 महीने तक करने होते हैं।
होम्योपैथिक बताएंगे पूरा लाभ नहीं मिल पाता। अगर आप अपने जोड़ों को सही रखना चाहते हैं, स्मूथ रखना चाहते हैं, तो सबसे पहले आपको पहला काम करना है, सबसे पहले एक्सरसाइज करनी होगी, जिससे आपके जोड़ों में सबसे ज़्यादा प्रेशर नहीं पड़ता। सर्दी सर्दी आपको ये एक्सरसाइज दूर करनी। सबसे पहले एक्सरसाइज है साइकिलिंग। जब आप दोस्तों साइकिलिंग करते हैं तो आपके घुटनों के जोड़ों के लिए बहुत ही अच्छी एक्सरसाइज होती है। जिसको भी घुटनों जोड़ों में दर्द रहता है, समस्या रहती है, उन्हें ज़रूर साइकिलिंग करनी चाहिए। साइकिलिंग 5 मिनट से शुरुआत करें, इसे फिर 30 मिनट तक ले जाए। आपके घुटने के लिए एक्सरसाइज में साइकिलिंग सबसे अच्छी एक्सरसाइज है। एक और बहुत अच्छी एक्सरसाइज आज हम आपको बताना चाहते हैं, पूरे बॉडी के जोड़ों में काम करती है। लेकिन दोस्तों ये एक्सरसाइज सर्दियों में नहीं करनी चाहिए। इसके लिए आपको पानी में उतरना पड़ता है। स्विमिंग करने से पूरे बॉडी के जोड़ स्मूथ रहते हैं, दिमाग की नस तक भी काम करती है स्विमिंग अगर हम करते हैं। उसके लिए सब जोड़ों के लिए सबसे बेस्ट एक्सरसाइज है, स्विमिंग एक्सरसाइज कर सकते हैं। दूसरा उपाय हम को रोज आपको 1 घंटा धूप में बैठना होगा। अभी सर्दियां हैं, 2 महीने अपने जो जरूर टाइम निकाले, आधा से 1 घंटा धूप में बैठना चाहिए, जिससे विटामिन डी की मात्रा पूरी हो सके। अगर आपके घुटनों में कोई समस्या नहीं है तो धूप में पैदल भी चल सकते हैं। धूप में बैठोगे, धूप में पैदल चलोगे तो आपके शरीर में जितने आपने धूप के संपर्क में रहेंगे उतना ही अच्छा है। तीसरा उपाय है बढ़िया हेल्थी डाइट ले और फैटी के ओमेगा 3 फैटी एसिड के लिए हमें फिश में बहुत अच्छी मात्रा में ओमेगा 3 फैटी एसिड भरपूर मात्रा में है। सबसे बढ़िया अखरोट 2 महीने ज़रूर खाने चाहिए। अखरोट के अंदर भी भरपूर मात्रा में ओमेगा 3 फैटी एसिड होता है। अब कर लेते हैं होम्योपैथिक कॉम्बिनेशन, जो मैं सबसे आखिरी में बताना चाहता था। इस कॉम्बिनेशन को बनाने के लिए 3 होम्योपैथिक डायलेशन लेते हैं। सबसे पहला डायलोशन है, श्रृंगार जोड़ों के लिए बहुत अच्छा है और अड़सी के बीज हमारे लिए बहुत अच्छे हैं और हमें दूध में घी घेर के भी पी सकते हैं, हमारे शरीर में बहुत अच्छी ताकत देता है। इसी सभी जानकारी के साथ मैं अब अनिल वैद आप सभी से अलविदा लेता हूं। फिर हम लौटेंगे एक नई वीडियो के साथ और एक नई जानकारी के साथ। आपके स्वास्थ्य के लिए हम निरंतर प्रयास करते रहेंगे और आप सभी साथी मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए और मेरा प्रोत्साहन बढ़ाए और मेरा साथ दें। सभी दोस्तों को और साथियों को धन्यवाद। राम राम, जय श्री राम।